सुअर की फसल खड़े खड़े सूख रही है। सुअर के पालतू जानवरों को भी खाना नहीं मिला है, इसलिए ये भी काफी गुस्से में है। बैल ने भी दूध देने से साफ मना कर दिया है। ये भगवान क्या जुल्म है। सुअर के पास बस 1 रुपए बचा था। 1 रुपया देकर सुअर अपने बेटे को अनाज लाने भेजता है, लेकिन वहाँ एक जादूगर जादुई गोली बेच रहा था। जादूगर जब उस गोली को ऊपर फेंकता है तो बारिश होने लगती है। ये देना। सुअर का लड़का 1 रुपए में गोली खरीद लेता है। इधर सुअर काफी परेशान था। सुअर का बेटा लाकर गोली पकड़ाता है तो चूतिया बनाया तुमको। तभी यह बदक आकर बारिश वाली गोली खा लेता है। सुअर बदक के अंदर से गोली निकालने लगता है। बदक के मुंह से गोली निकलता है और आसमान में जाकर तेजी से बारिश होती है और सुअर की फसल फिर से हरी भरी हो जाती है।